ये हमारा गंगा व्यू प्रोजेक्ट है जिसका काम चल रहा है। ये पहला रिटर्निंग वाल हमने कंप्लीट कर दिया है और ये लैंसडाउन वाला रास्ता आ रहा है और ये हमारा आरका रिजॉर्ट के बिल्कुल नज़दीक है। ये पहाड़ पे हम बना रहे हैं, काम शुरू कर चुके हैं। जैसे रिटर्निंग वाल हो रहा है और यहाँ से ये नज़ारा होने वाला है। ये देखिए, इस नज़ारे के साथ इस प्रोजेक्ट को हम बहुत जल्दी तैयार करके डिलीवर कर देंगे।